तुम्हारे घर का फ्रिज और एसी सिर्फ कूलिंग मशीन नहीं, साइंस का मैजिक है। फ्रिज के पीछे जो ग्रिल होती है वो एक्चुअली हीट बाहर फेंकती है, मतलब फ्रिज अंदर ठंडा करता है पर रूम को थोड़ा गर्म भी। एसी का रिमोट टेम्परेचर सेंस करता है, इसलिए अगर रिमोट को ब्लैंकेट के अंदर रख दो एसी कंफ्यूज हो सकता है। अगर फ्रिज का डोर बार बार खोलते हो तो इलेक्ट्रिसिटी बिल फास्ट इंक्रीज होता है, क्योंकि कंप्रेसर को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। सबसे पहला एसी इतना बड़ा था कि एक पूरा रूम कवर करता था, और वो कंफर्ट के लिए नहीं, प्रिंटिंग फैक्ट्री के लिए बनाया गया था। कुछ मॉडर्न फ्रिजेस इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं, मतलब तुम्हारा फ्रिज भी स्मार्ट हो सकता है। और ऐसे ही क्रेजी फैक्ट्स के लिए फॉलो करो